तो गाइस पहले आप इंस्टाग्राम की वीडियो देखो, उसके बाद इस वीडियो पर फनी कमेंट्स कर देना। जिसका कमेंट्स फनी होगा अगले वीडियो पर उसका कमेंट स्पीक करेंगे। लेट्स गो। भोला भाला था, सीधा सादा था, मैं तो नादान था। तो चलिए शुरू करते हैं। बूब्स पर टैटू बनाने से प्यार ज्यादा बढ़ता है क्या? भाई तेरा खड़ा नहीं होता क्या? हेल्पर की जरूरत है तो मुझे बताना। यार कितना कंट्रोल किया होगा भाई ने। किस किस ने टैटू को इग्नोर किया?